Welcome students, today we are going to study chapter 1 rational number. So let's start with introduction. So first I will explain which numbers are rational numbers. So a number of the form p upon q, where p and q are integers and q not equals to 0, are called rational numbers. So students, p upon q form means just like as 4 upon 7 is a positive rational number, minus 3 upon 4 is negative rational number. 2 whole number is also a rational number, because we can write 2 upon 1 is also a rational number. But students, a rational number p upon q is said to be in standard form. ये आपका number standard form में होना चाहिए. Standard form का मतलब है कि आपका जो numerator वाला part है और जो आपका denominator वाला part है, इसका कॉमन फैक्टर केवल 1 ही होना चाहिए. 1 से ज्यादा इसके कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए. कैसे स्टूडेंट्स, सपोज यू हैव नोट डाउन 6 अपॉन 10, बट 6 अपॉन 10 कैंसिल बाय टेबल 2 3 टाइम्स एंड 5 टाइम. सो 3 अपॉन 5 इज द स्टैंडर्ड फॉर्म. तो रेशनल नंबर हमेशा स्टैंडर्ड फॉर्म में होना चाहिए, मींस न्यूमरेटर वाला पार्ट और डिनोमिनेटर वाले पार्ट के कॉमन फैक्टर 1 से ज्यादा नहीं होने चाहिए. ओनली 1 कॉमन फैक्टर होना चाहिए. यहां स्टूडेंट देखो 3 और 5 ये दोनों नंबर प्राइम नंबर है. ओके स्टूडेंट्स, यस यस स्टूडेंट्स, सो प्रॉपर्टी ऑफ द रेशनल नंबर. सो फर्स्ट addition of rational number. So addition of rational numbers are divided into two types, same denominator and different denominator. Okay students, so example, same denominator, suppose you have 4 upon 7 and 5 upon 7. So student, yahan pe in dono mein denominator same hai, to same denominator hai to aapka LCM hoga 7 and simple part 4 plus 5. So answer equals to 9 upon 7. Okay students, same denominator. Suppose different denominator, 7 upon 4 and 7 upon 5. So student, यहाँ पे denominator different है, तो आपको यहाँ पे पहले 4 और 5 का LCM लेना होगा. तो आप 4 और 5 का एलसीएम लीजिए, 4 एंड 5 डिवाइड बाय 2, 2 टाइम 5 सेम, अगेन डिवाइड बाय 2, 1 टाइम 5 सेम, डिवाइड बाय 5, सो 1 एंड 1. ओके स्टूडेंट्स, सो 2 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 5 इक्वल्स टू 20. तो स्टूडेंट यहां पे एलसीएम हो गया आपका 20, लीस्ट कॉमन मल्टीपल. ओके स्टूडेंट, सो स्टूडेंट्स आपको इस डिनोमिनेटर 4 को भी 20 कन्वर्ट करना है और इस डिनोमिनेटर को भी आपको 20 कन्वर्ट करना है. तो 4 को मल्टीप्लाई कीजिए 5 से, तो ये 20 हो जाएगा स्टूडेंट्स. तो यदि 5 से आप डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे, तो 5 से आपको न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. ओके, सेम 5, सो मल्टीप्लाई बाय 4 एंड मल्टीप्लाई बाय 4. ओके स्टूडेंट, तो 7 इंटू 5 35 अपॉन 20, 7 इंटू 4 28, 5 into 4 20. तो स्टूडेंट यहां पे डिनोमिनेटर सेम हो गया 20 20. सो नाउ टेक एलसीएम इक्वल्स टू 20,
So 35 plus 28 and 63 upon 20. Answer. Okay, students? Yes. Yes. The student, next property is closure property. So in this property, the sum of any two rational number is always a rational number. Means यदि आप two rational numbers को add करोगे तो उनका सम है, उनका आंसर है, वो भी रेशनल नंबर ही आएगा. ओके, जस्ट एज ए एग्जाम्पल, सपोज ए अपॉन बी प्लस सी अपॉन डी. हियर ए अपॉन बी इज रेशनल नंबर एंड सी अपॉन डी इज ऑल्सो ए रेशनल नंबर. सो आंसर इज ऑल्सो ए रेशनल नंबर. ओके स्टूडेंट्स, just one more example. Suppose 3 upon 2 and 5 upon 2. 3 upon 2 is a rational number and 5 upon 2 is also a rational number. So add LCM to 3 plus 5 equals to 8 upon 2 cancel equals to 4 upon 1 is also a rational number. So students, in this property, sum of two rational number is always a rational number. Okay students? Yes. So next property is commutative property. So in this property, addition of rational number is commutative. Commutative means if you have changed the order, then answer will be same. यदि आप order change करते हैं तो भी answer आपका same रहेगा. Just as a example, suppose a upon b plus c upon d always equals to c upon d plus a upon b. So in this example, a upon b is a rational number, c upon d is also a rational number. ओके, एंड दिस साइड c अपॉन d को हमने पहले लिया, ऑर्डर चेंज किया, मींस ये वाला पार्ट यहां पे ट्रांसफर हो गया और ये वाला पार्ट यहां पे ट्रांसफर हो गया. सो ऑर्डर चेंज हो गया. सो ऑर्डर चेंज होने पे भी आंसर सेम आएगा. ये प्रॉपर्टी हो गई हमारी कॉम्पिटेटिव प्रॉपर्टी. ओके, जस्ट वन मोर एग्जांपल, सपोज 3 अपॉन 5 प्लस 4 अपॉन 5 LCM equals to 5. So 3 plus 4 equals to 7 upon 5. Okay students, so answer is 7 upon 5. अब हम क्या करें, इसका order change करें. Okay, order change में जो आपने first number लिया था वो आपका second part हो जाएगा और जो second वाला part है वो आपका first part हो जाएगा. Okay students, so 4 upon 5 plus 3 upon 5. So LCM equals to 5, so 4 plus 3, so answer equals to 7 upon 5. Okay student, in both cases, दोनों cases में आप देख रहे हैं आंसर सेम आ रहा है, तो order change होने पे भी rational number के आंसर सेम रहेंगे. तो ये property हो गई हमारी commutative property. Yes. तो student, next property is associative property. In this property, the addition of rational number is associative. यानी कि rational number का जो addition होता है वो associative property को follow करता है. Okay, just as a upon b plus c upon d plus e upon f always equals to a upon b plus c upon d plus e upon f. तो स्टूडेंट, आप यहां देख रहे हैं कि a upon b rational number, c upon d is rational number and e upon f is also a rational number. ओके, यहां पे फर्स्ट एडिशन हो रहा है c upon d और e upon f का. e c upon d and e upon f का एडिशन हो रहा है, तो
क्योंकि ये ब्रैकेट में है, बट यहां पे मैंने e अपॉन f को आउट में किया हुआ है और एडिशन कर रहा हूं मैं a अपॉन b और c अपॉन d का, आंसर विल बी सेम. ओके, जस्ट एज ए एग्जांपल, सपोज 2 अपॉन 5, 4 अपॉन 5 एंड 3 अपॉन 5. ओके स्टूडेंट्स, सो फर्स्ट, सो 2 अपॉन 5 प्लस एलसीएम इक्वल्स टू 5, 4 प्लस 3, 2 अपॉन 5 प्लस 7 अपॉन 5 एलसीएम 5, 2 प्लस 7 सो इक्वल्स टू 9 अपॉन 5. ओके स्टूडेंट, नाउ सेकेंड साइड, 2 अपॉन 5, 4 अपॉन 5, 3 अपॉन 5. ओके स्टूडेंट, सेम नंबर, एलसीएम इक्वल्स टू 5, 2 प्लस 4 सो 6 अपॉन 5 प्लस 3 अपॉन 5 एलसीएम इक्वल्स टू 5 सो 6 प्लस 3 इक्वल्स टू 9 अपॉन 5. तो स्टूडेंट्स, आपने यहां देखा कि फर्स्ट पार्ट आंसर इज 9 अपॉन 5 एंड सेकेंड पार्ट आंसर इज ऑल्सो 9 अपॉन 5. सो दिस प्रॉपर्टी इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. ओके यस, तो स्टूडेंट नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी, जीरो आइडेंटिटी. ओके, मीन्स द सम ऑफ एनी रेशनल नंबर एंड जीरो इज द रेशनल नंबर इटसेल्फ. मीन्स स्टूडेंट, यदि किसी भी रेशनल नंबर को आप जीरो के साथ ऐड करेंगे तो वो ही नंबर आपका रिपीट होके आएगा. ओके स्टूडेंट, जस्ट एज एग्जांपल, ए अपॉन बी प्लस जीरो देन आंसर इक्वल्स टू ए अपॉन बी. स्टूडेंट, आपका रेशनल नंबर नेगेटिव भी हो सकता है, सपोज माइनस सी अपॉन डी प्लस जीरो इक्वल्स टू माइनस सी अपॉन डी. मीन्स किसी भी रेशनल नंबर को आप जीरो के साथ ऐड करेंगे आपका नंबर रिपीट होगा. वन मोर एग्जांपल, जीरो प्लस 4 अपॉन 5 देन आंसर इक्वल्स टू 4 अपॉन 5. वन मोर एग्जांपल, जीरो माइनस 4 अपॉन 5 देन आंसर इक्वल्स टू माइनस 4 अपॉन. तो स्टूडेंट्स क्लियर हो गया होगा कि यदि रेशनल नंबर को जीरो के साथ ऐड करेंगे तो वो ही नंबर आपका रिपीट होके आएगा. यस, तो स्टूडेंट्स प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीप्लिकेशन ऑफ रेशनल नंबर, पहले प्रॉपर्टीज थी एडिशन की, अब है हमारे पास प्रॉपर्टी मल्टीप्लिकेशन की. सो नंबर वन, क्लोजर प्रॉपर्टी, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एंड एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. सो फर्स्ट, the product of multiplication of any two rational number is always a rational number. means students, यदि आप two rational number का product करेंगे तो आपका answer भी rational number ही आएगा. okay student, just one example, suppose 4 upon 5 into 3 upon 5, so answer equals to 4 into 3 12 अपॉन 25 इज ऑल्सो ए रेशनल नंबर. मीन्स रेशनल नंबर मल्टीप्लाई बाय रेशनल नंबर देन आंसर विल बी रेशनल नंबर. ओके स्टूडेंट, नाउ सेकेंड, कॉम्पिटेटिव प्रॉपर्टी, द मल्टीप्लीकेशन ऑफ रेशनल नंबर्स इज कॉम्पिटेटिव. यदि आप टू रेशनल नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे और सेकेंड टाइम आप उनका ऑर्डर चेंज करके मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आपका सेम आएगा. एग्जाम्पल, 2 अपॉन 3 एंड 4 अपॉन 5.
Okay, student. Answer equals to 2 into 4, 8 upon 3 into 5, 15. Now, second time, change the order. Order change means first number aapka second ban jayega aur second wala aapka first ban jayega. Means 4 upon 5 multiply by 2 upon 3 than 8 upon 15. Okay, students? So, multiplication of rational number is commutative. Means, यदि आप order को change कर देते हैं, तो भी आपका answer same होगा. Now, third, associative property. The multiplication of rational number is associative. Associative में आपको three numbers लेने होंगे, students. Just 2 upon 3 into 4 upon 5 into 7 upon 2. Okay, students. So, first multiply these two numbers. So, 2 into 4, 3 into 5, 8 upon 15, multiply by 7 upon 2. So, 8 into 7 equals to 56 upon 15 into 2, 30. Students, ये नंबर आपका simplest form में नहीं है, because cancel by table 2. So, cancel by table 2, 28 times and 15 times. So, 28 upon 15 is a rational number. Second time, students, you will take 4 upon 5 and 7 upon 2 one time and outside 2 upon 3. Yes. Students, yeah, this side. Two upon three into 4 upon 5 into 7 upon 2. 2 upon 3, 4 into 7, 28. 5 into 2, 10. 28 into 2, 56. 10 into 3, 30. Cancel by table 2. 28 upon 15. So, student, first answer is 28 upon 15 and second answer is 28 upon 15. Okay, same answer. So, associative property of multiplication is applicable. Yes, students, next topic is representation of rational number on the number line. किसी भी रेशनल नंबर को आप नंबर लाइन पे कैसे शो करेंगे, चाहे वो नंबर आपका पॉजिटिव हो, चाहे वो नंबर आपका नेगेटिव हो, आप उसको रेशनल लाइन पे शो करेंगे. अब वो कैसे करेंगे, देखिए. सपोज लेट्स टेक एग्जांपल 1. माय नंबर इज 4 अपॉन 3 रिप्रेजेंट ऑन ए नंबर लाइन. सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट यू विल ड्रॉ ए नंबर लाइन मार्क 0 and you will take equal interval 1, 2, 3, 4, 5, 6. This part is positive part and this part is negative part. Students, is 0 ho gaya, to is side ho gaya aapke positive integer, is side ho gaya aapke negative integer. Okay, students, aapka question positive hai, isliye aap usko positive wale part pe show karenge. तो स्टूडेंट, यहां पे आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, और आप यदि उसको याद रखोगे, कभी नहीं भूलोगे उसको, तो आपके हमेशा नंबर लाइन आपकी करेक्ट बनेगी, कभी भी आपकी गलती नहीं होगी. तो स्टूडेंट, आपको करना यह है कि आपका क्वेश्चन है 4 upon 3, तो इसका डिनोमिनेटर चेक कीजिए स्टूडेंट्स, इसका डिनोमिनेटर है 3. तो आपको क्या करना है, जो नंबर लाइन आपने ड्रॉ की है, तो एवरी 3 डिवीजन, स्टूडेंट ध्यान देना, ये 3 है, तो एवरी 3 डिवीजन यू विल मार्क 1, 2, 3, सो मार्क 1. नेक्स्ट 3 डिवीजन 1, 2, 3, सो मार्क 2. ओके स्टूडेंट्स, याद रहेगा. ओके, नाउ न्यूमरेटर इज 4, सो स्टूडेंट काउंट न्यूमरेटर फ्रॉम हियर. ये आपका 0 है, तो 1 यहां से काउंट होगा स्टूडेंट, 1, 2, 3 एंड 4. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस पार्ट इज
4 upon 3. So this point will be show 4 upon 3 on the number line. Okay students, now take second example. Suppose your number is minus 4 upon 3. अब यदि आपका माइनस फोर अपॉन थ्री है स्टूडेंट्स, तो आप नेगेटिव वाली साइड के ड्रॉ करेंगे. मार्क कीजिए इक्वल इंटरवल. ओके स्टूडेंट, यहां पे आप पॉइंट मार्क कर सकते हैं. ये पी रिप्रेजेंट करेगा आपको फोर अपॉन थ्री. यस, नेगेटिव साइड स्टूडेंट्स, सो अगेन डिनोमिनेटर इज थ्री. स्टूडेंट ध्यान रखना, आपको डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से चेक करना है. डिनोमिनेटर इज थ्री, सो एवरी थ्री डिवीजन यू विल मार्क वन. ओके स्टूडेंट्स, सो काउंट दिस साइड बिकॉज क्वेश्चन इज नेगेटिव. सो नेगेटिव साइड जीरो इज देयर, वन टू थ्री. सो माइनस वन, अगेन वन टू थ्री. सो माइनस टू. ओके स्टूडेंट, नाउ न्यूमरेटर इज फोर, सो काउंट फोर. जीरो वन टू थ्री फोर. So this part will be show minus 4 upon 3 on the number line. Okay students, clear?